सबसे पहले वॉल जो हम करेंगे वो है ये वॉल जिसपे ये डिजाइन आने वाले हैं, जैसे येलो स्क्वायर एंड ऊपर पिंक कैसा एब्स्ट्रैक्ट वाला शेप। एक ही है कि ना स्विच बोर्ड थोड़ा ज्यादा है और आई वाज नर्वस अबाउट दैट फर्स्ट, यहाँ पे ना फेरी लाइट्स को ज्यादा लगा पाऊंगी बिकॉज ऑफ हैविंग 5 प्लग पॉइंट्स इन माय एरिया। टेप कैसे लगाना है का सीन है कि यू आई थिंक यू नीड टू पीपल, एक जन पकड़ के रखे और दूसरा जन खींचे एंड देन आप दूर जाके देख सको सीधा है कि टेढ़ा है, बिकॉज आई एम नॉट यूजिंग अ लेवलर या एक टेप मेजर जैसे ही अंदाज से टेप पे लगा रहे। ये अपना पूरा फ्रेम रेडी हो गया, अभी इसके अंदर आराम से कलर कर सकते हैं बिना टेंशन के, क्योंकि इसके ऊपर अगर पेंट लग भी जाता है तो वो टेप से निकल जाता है, यू हैव सीन इन द प्रीवियस एपिसोड। एंड नीचे भी एज यूजुअल टेप लगाई है, तो इसमें वी आर गोइंग टू पेंट दिस येलो। मिनी ब्रेक टाइम टू कवर अप ऑल द पॉइंट्स जो मैंने एपिसोड 1 में मिस किए थे, एंड दीज पॉइंट्स आर टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ फ्रॉम द पेंट, के वॉट टू डू टू मेक श्योर के द पेंट डजन अफेक्ट योर बॉडी। तो नंबर 1 थिंग इज टू प्रोटेक्ट योर हेयर। आई ऑलवेज पुट माई हेयर अप इन अ बन, लेकिन यू कैन यूज अ शावर कैप ऑल्सो अगर आपके हेयर केमिकल से जल्दी अफेक्ट हो जाते तो, बिकॉज द पेंट्स माइट नॉट सीम दैट हार्मफुल लेकिन दे आर थ्रू एंड थ्रू केमिकल्स। नंबर 2 इज टू ऑयल योर बॉडी, ताकि अगर पेंट आपके स्किन से ईजिली नहीं निकल रहा है ना तो ऑयल लगाने से इट कम्स ऑफ मोर ईजी। I do that when I know कि सुबह से रात तक सिर्फ पेंट करना है। If I'm just gonna do a touch up here and there, then I skip it. Number 3, which I don't skip at any cost, is taking off the chemicals from the face. I break out very easily when I am painting. So to combat that, I wash my face twice every single day, जो मेरा पूरा दिन पेंटिंग में गया हो। So in the morning, in the daytime, I use a mild cleanser, and for that, I use this one. In the night for sleeping, I make it a point to do a thorough. A deep cleanse, and for that I use organic lava wala scrub foam, but since it's a scrub I can't use it every single day when I'm painting, so I use twice a week. Agar aur meko strong face wash karna hai to I use any other foaming face wash. I know I've been showing you the same skincare pichle 6-8 mahine se, so I am going to place a new order, try new skincare, lekin abhi what I'm using during the painting these two face washes in the daytime and in the night time. After washing the face I 100% make it a point to moisturize. A lighter moisturizer is L'Oreal Paris Crystal Micro Essence, the deeper one जो मैं सुबह इसके साथ आई यूज दिस वन ओनली एंड दे काइंड ऑफ लाइक मेंट टू गो टुगेदर आल्सो, बट दिस वन स्टेज विथ मी अंटिल आई वॉश माय फेस अगेन इन द नाइट, दैट्स व्हाई आई लाइक इसका कंसिस्टेंसी। It's such a rich formula, but at the same time, it's not greasy. When I am painting, when I do get sweaty, it doesn't bother me, which is why this one goes well. Now, the fourth thing would be to wear a mask. Firstly, agar aapko thoda sa breathing problem hai, consult your doctor before doing anything like this, because the paints have a lot of fumes and a lot of chemicals. If you don't really have a breathing problem, still just it's better to wear a mask for the starting to understand if you're able to cope up with it or not. And agar aapka paint aur strong wala hai, to you should wear a mask to protect your respiratory system. I'll come back with a few more points for finishing after we're done with one more wall. This is the polka dot wall, और यहाँ पे हम polka dot पहले कर रहे हैं because अभी sunset होने वाला है, तो उसके पहले ही polka dot खत्म करने का देर है, little more tricky. What we have done is कि toilet roll का ये जो आता है उसको ऐसे काट दिया है और अंदर ना masking tape की lining लगाई है. First try करके देखने वाले कैसा होगा, आपको तो वीडियो में पता चल जाएगा, बट एज ऑफ नाउ मेरे को नहीं पता कैसा होगा. So I've realized that my circles perfect nahi aa rahe and I'm totally okay with that. It's still going to look good. वेलकम बैक टू रूम नंबर 3. ये वॉल इज अ रेनबो वॉल, यहाँ पर रेनबो होगा आज ही शुरू करेंगे, बट मैंने एक कोट कर लिया है येलो का. अभी क्या यू सीन एपिसोड 1 और 2, सो आई नो कि ये जो टेपिंग के अंदर पेंट करना है वो तो आपके लिए भी एकदम ईजी काम हो गया है. सेकेंड कोट के बाद जो इसके आस पास डिजाइन आएगी वो तो पिंक एब्स्ट्रैक्ट डिजाइन, दैट आई एम नर्वस अबाउट. एंड ये रेनबो तो फुल फ्री हैंड होने वाला है, दैट इज व्हाट आई एम नर्वस अबाउट. मॉम एक्चुअली थॉट दैट दिस इज गोइंग टू बी द इजीएस्ट रूम, बट आई डिडंट टेल हर दिस इज गोइंग be the most difficult. ये वॉल आधा हो गया है एंड द रेक्टेंगल लुक्स वेरी स्लीक, ऊपर से भी इट इज इतना परफेक्ट है. एक बार भी मुझे लगा कि मैं इसके आसपास पास पिंक ना करूं, बट देन आई सॉ द इंस्पिरेशन फोटो एंड आई वाज लाइक नहीं यार सेम करना है. रेक्टेंगल के एज पे एक टेप लगानी है, ऊपर भी एक टेप लगाएंगे एंड देन वी विल स्टार्ट पेंटिंग द एब्स्ट्रैक्ट पिंक कलर. दिस आई थिंक इज द ओनली प्रॉपर एब्स्ट्रैक्ट वॉल अपने पूरे घर में. Now we are putting safety nails at the edges. मैंने ना एक
लेजी हैक ढूंढा है कि जो एब्स्ट्रैक्ट डिजाइन है जैसे कि पोलका डॉट्स हो गए एंड इधर जो हम पिंक वाला करेंगे अभी उसमें सिर्फ मैं एक ही कोट करूंगी बिकॉज गेटिंग द सेम डिजाइन अगेन इज नॉट पॉसिबल. वो नहीं हो पाता एग्जैक्ट सेम एरिया में तो वो फिनिशिंग में डिफरेंस आएगा. इसलिए मैं पेंट को डायल्यूट नहीं कर रही हूँ, एकदम थिक पेंट लगा रही हूँ ताकि फर्स्ट कोट में ही सॉर्ट हो जाए. आई एम अ लिटिल नर्वस फॉर दिस एब्स्ट्रैक्ट डिजाइन. आई नो इट्स गोना कम आउट वेल. For the border of this pink thing, I used ये पतला वाला ब्रश बिकॉज द बॉर्डर नीड्स टू बी प्रिसाइज. मुझको प्रिसाइज चाहिए था तो उसके लिए ब्रश से एकदम परफेक्ट स्ट्रोक आ रहा था. इससे ना पेंट के स्ट्रोक्स में व्हाइट व्हाइट गैप्स आ रहे थे. आई डोंट वांट व्हाइट गैप्स. ये बॉर्डर पतले ब्रश से किया, फिर मोटे ब्रश से थोड़ी और उसको मोटा कर दिया एंड नाउ वी विल गो इन विद द रोलर. Three more tips that I have for painting is number one, washing the brushes with water is what I've been doing. लेकिन अगर आप तारपीन का तेल भी यूज करते हो ना तो the paint does come off easier. I did not want to get more products to work with it, which is why I stuck to water. The oil I've heard might end up saving more water also क्योंकि उससे फटाफट और more efficiently paint निकलता है. So you can try that alternative. The next one is keep taking checks from a third person because जब भी आप एक बड़ी दीवार को खुद अकेले पेंट करते होते हो ना तो you do not get the perspective that a third person can get from दूर से. तो अगर कोई लाइन टेढ़ी जा रही होगी ना, you as a painter will not find it out because आप बहुत नजदीक हो दीवार. If you don't have a person physically around you, video call someone and show them from afar के कैसा लग रहा है. And if you do have someone, अगर आप neighbor है जिसको बुला सकते हो just to like have a look, do that. I would keep calling mom every 2 hours. That is very important. And the last most important tip is every color that you use, save a little bit of it to do the finishing. This tip is something that is a proper guide में मैंने देखा नहीं है, but from experience I can tell you, काफी बार when you use tape ना, वो निकालते वक्त हल्का सा पेंट तो निकलता ही है कितना भी आप केयर लो. So you will have to touch it up in the end. And अगर आपने पेंट पूरा ही खत्म कर दिया और डिब्बा खुला छोड़ दिया तो पेंट सूख जाएगा. और टच अप आपको वापस 150 रुपए का पूरा डब्बा लेना पड़ेगा जो आपके कोई काम नहीं लगेगा फिर दूसरा यूज करके. वट एवर कलर यू यूज, सेव अ लिटिल बिट ऑफ इट, सेव लाइक 5 ml ऑफ इट एंड दैट विल बी इनफ फॉर फिनिशिंग. फिनिशिंग चेंजेस द होल वॉल, इट चेंजेस द लुक कम्प्लीटली. नाउ वी गोना स्टार्ट आवर रेनबो अगेन. वेरी नर्वस. चैलेंजेस की इट्स काफी बड़ा तो द कलर कीप्स गेटिंग थिकर एंड थिकर और ड्राई होते रहता है. सो यू हैव टू कीप पुटिंग अ लिटिल बिट ऑफ वाटर एंड मिक्सिंग इट. एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी बनना चाहिए ताकि वो कलर गिरे नहीं दूसरे कलर. आई वुड से दिस इज द मोस्ट डिफिकल्ट वॉल. वेरी हैप्पी. बस अभी 4 और कलर्स एंड देन दिस वॉल इज ऑल्सो डन. This is what it looks like. यहाँ पे एक प्लांट टेबल आएगा, एक प्लांट आएगा एंड यहाँ पे बनेगी अपनी फैमिली फैन आर्ट वॉल. जो भी आपने मुझे लेटर्स भेजे हैं, वॉट एवर डिजिटल आर्ट यू डन, मैं उसका प्रिंट आउट निकाल के यहाँ पे चिपकाने वाली हूँ. दैट वी डू इन फ्यूचर एपिसोड्स ऑफ द फैमिली होम सीरीज. बट दिस इज द फाइनल लुक ऑफ दिस रूम. वाओ, रिफ्लेक्शन में देखो कैसा लगता है यार. वाओ, finally I can start shooting in front of these sundar sundar walls. I know I'm wearing the same outfit as the outro of the first painting episode, lekin main multiple videos ek sath shoot kar rahi hu. Jo bhi setting up ho raha hai na wo bhi isi ke sath shoot ho raha hai, to aisa thoda outfit similar hone wale hain, lekin hum waise bhi same kapde pehante hi hain. To if you enjoyed this video give it a thumbs up, agar maza nahi aaya to give it a thumbs down. Agar aapko future family home series dekhna hai to subscribe zarur karna kyunki bahut sare fun episodes aa rahe hain. And I will see you in a brand new video very very soon. Until then, goodbye. Bye.